गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आपकी गार्की और आज हम बनाने वाले हैं थोड़ी सी मैगी। तो मुझे बहुत भूख लगी तो मैंने मैगी बनाने का सोचा। तो लेट्स गेट स्टार्ट। पहले मैंने लिया है थोड़ा सा एक तवा और थोड़ा सा ऑयल। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें थोड़ी ऑनियन। तो चल डालते हैं। मैंने ऑनियन डाल दिया है और मैं अब मिक्स कर रही हूँ। जब तक ऑनियन थोड़ी सी रोज़ गोल्ड या फिर येलोइश ब्राउनिश नहीं हो जाती तब तक मैं गैस को स्लो रखूँगी। और जैसे ही ये हो जाए तो मैं नेक्स्ट वेजिटेबल डाल दूँगी। तो अब मेरे ऑनियंस थोड़े से ब्राउनिश येलोइश ऐसा हो गया है। अब मैं डालूँगी उसके बाद थोड़े से गाजर। मैंने गाजर डाल दिया है। अब मैं डालूँगी येलो एंड रेड बेल पेपर। मैंने बेल पेपर डाल दिया है। अब मैं डालूँगी इसमें ग्रीन पीस। अब स्वाद अनुसार नमक। ये मैंने नमक डाल दिया। अब मैं इसे थोड़ा सा मिक्स करूँगी। अब मैंने डाला है इसमें पानी और 1 कप पानी डालूँगी क्योंकि मैं 2 मैगी बना रही हूँ। अब पहले मैं डालूँगी मैगी और फिर ऊपर से डालूँगी मसाला। ओके 3 2 1। अब मैगी तो डाल के हो गई। अब मेन थिंग बाकी है मेरे पास मसाला। पर मुझे लगता है हमें मैगी में और पानी डालना चाहिए। तो अब ये मसाला इसमें जाएगा। हाँ, मसाला तो डाल के हो गया। अब मैगी मैं हिलाऊंगी। तो यहाँ पे मेरा मसाला वगैरह सब कुछ डाल के हो गया। एक्चुअली अच्छी लग रही है पर कैमरा में ये थोड़ा सा वाइट टाइप दिख रहा है। लग रहा है फ्राइड राइस बनाया है पर एक्चुअली में ये मैगी है। प्रूफ यहाँ पे है मैगी है। पर एक थिंग मिसिंग है और वो है लाल मिर्च पाउडर। तो अभी लाल मिर्च पाउडर को यहाँ पर कट करो। 3 2 1। एक सेकेंड 3 2 1। अरे 3 2 1 1। वाह, लाल मिर्च पाउडर फर्स्ट टाइम प्रकट हुई है। चलो खोलते हैं इसे। 1 2 3 3। ये खुल गई और अब हमें चाहिए होगा एक स्पून। 1 2 3। स्पून भी मिल गया। लेट्स डू इट। ये डाल दी मैंने लाल मिर्च पाउडर और अब है मिक्सिंग टाइम। अभी ये ऑलमोस्ट तो रेडी है पर अभी कि अभी थोड़ी पकनी देनी चाहिए। तो मैं इस पे लगाऊंगी ढक्कन। मैं थोड़ी देर इस पे ढक्कन लगा के इसे बिठा दूंगी। पर आई थिंक थोड़ा सा और पानी डालना चाहिए। पानी के लिए हमें लगेगा कप और कप मेरे हाथ में प्रकट हो जाओ। 1 2 3। मिल गया, कप मिल गया। और अब चाहिए होगा पानी। 1 2 3। ये मिल गया हमें पानी। अब ढक्कन खोलो। ओह, और थोड़ा सा और पानी डालो ताकि टेस्ट अच्छी आए। सब्जी के पानी डाल दिया है और अब ढक्कन बंद करेंगे। ढक्कन लगा दिया है और अब 5 मिनट्स में इसे पकने दूंगी। मिलते हैं 5 मिनट्स के ब्रेक के बाद। ये बन रहा है। अभी 1 ही मिनट बाकी है। ये एक्चुअली में बहुत मस्त लग रही है मैगी। और मतलब रेडी तो है ऑलमोस्ट। बस इसे अब प्लेट में उतारना है। चलो प्लेट में उतारते हैं। 3 2 1। एक सेकंड, पहले 3 2 1 करने से पहले कर तो लूँ अच्छे से। यहाँ पे 3 2 1। नहीं, अच्छे से करते हैं। 3 2 1 3। देखो प्लेट भी हो गई है मैगीज। अब हमारे जजेस के पास चलते हैं। 3 2 1। तो जज जी बताइए हमें कैसी है मैगी। एकदम यमी बनी है। इट्स सो यमी। थैंक यू जज जी। तो जज जी ने बोला कि मैगी बहुत यमी बनी है। तो खाना खाया जाए। और मिलता है हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।